गुरुग्राम के DLF Phase-3 में इलीगल कंस्ट्रक्शन और एनक्रोचमेंट के खिलाफ DTPE ने बड़ा एक्शन लिया। V33, V34 और V35 में 7 मकानों से स्टिल्ट पार्किंग, सेटबैक और दूसरे अनऑथोराइज्ड कंस्ट्रक्शन हटाए गए। इसके अलावा करीब 45 से 50 मकानों के सामने 1.5 किलोमीटर रोड का राइट ऑफ वे यानी ROW एनक्रोचमेंट फ्री कराया गया। एक मकान के सामने सड़क की करीब 15 फीट जमीन पर भी किया गया कब्जा हटाया गया। एक्शन के बाद DLF मैनेजमेंट को डिमोलिशन वेस्ट को हटाने के निर्देश दिए गए हैं। कार्रवाई के दौरान DTP अमित से स्थानीय लोगों ने उलझने की कोशिश की, लेकिन पुलिस की सख्ती के सामने उनकी एक न चली। DTP अमित मधुलिया की माने तो DLF Phase-3 में इलीगल कंस्ट्रक्शन और एनक्रोचमेंट के खिलाफ कार्रवाई आगे भी जारी रहने वाली है। DTP अमित ने लोगों से अपील करते हुए कहा कि वह जब भी अपना घर खरीदें तो अपने डॉक्यूमेंट्स प्रॉपर चेक करें, क्योंकि स्टिल्ट में कंस्ट्रक्शन करने के अगर कोई बिल्डर अलग से पैसे मांगता है तो ये पूरी तरह इलीगल है और इसे डिमोलिश कर दिया जाएगा। इधर बस कॉलम है, बस यहाँ पे।
Please subscribe our YouTube channel and hit the bell icon for daily updates.